तो आप लोग सोच रहे होंगे ये प्लम्बर की दुकान पे क्यों आना पड़ा, चलो बताता हूँ। हाँ जी, राम राम जी। तो कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली, आई होप सबके सब अच्छे होंगे। तो गाइस संजू मामा का हो गया है नल खराब, तो उसके लिए हमें लगता है अब जाना पड़ेगा गभाना। तो गाइस मैं और संजू मामा चल दिए गभाना के लिए। तो गाइस संजू मामा कर रहे हैं गाड़ी ड्राइव और मैं बैठा हुआ हूँ पीछे। रास्ते में किया हाईवे क्रॉस और अब आ चुके हैं हम गभाना। तो गाइस लक्ष्मी राज से होते हुए हम फाइनली आ चुके हैं प्लम्बर की दुकान पे। तो गाइस हम आए हैं बहुत बड़ी शॉप पे, क्योंकि छोटी शॉप पे वो सामान मिला नहीं था। तो फाइनली गाइस शॉप पे से ले लिया हमने बड़ी नलिया और अब चल दिया हम घर के लिए। तो फाइनली गाइस अब आ चुका हूँ मैं घर। तो आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।